अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ हकीम मुदस्सर ज़फ़र चिश्ती, अल चिश्तिया यूनानी दवाखाना, दीपालपुर चौक, उकाड़ा। आज हम आपको बताएंगे हिचकी का इलाज। हिचकी दरअसल उल्टी की एक किस्म है। जिस तरह उल्टी होती है उसी तरह हिचकी होती है। बाज़ मरीज़ों को मुस्तकिल होती है, ये ज़िंदगी के साथ चलती है, बाज़ को वक्ती तौर पे हो जाती है। तो इसका इलाज जो है वो नोट फरमाएं। 1 तोला बड़ी इलायची ले लें, उसको छिलके समेत आप ग्राइंड करें, बारीक सफ़ूफ बना लें। उसको आधा किलो पानी में आप 2-3 उबाले दें, 3 जोश दें। जब पानी ठंडा हो जाए, तकरीबन आधा पानी हो जाए, 1 पाव के करीब, तो उसको उतार लें। ठंडा होने पे मरीज़ को पिला दें। इंशाअल्लाह जैसे ही पानी हलक से नीचे उतरेगा, हिचकी से आराम आ जाएगा। इसके साथ एक आपको वजीफ़ा बताते हैं। किसी बंदे को अगर हिचकी आ रही हो तो 1 गिलास पानी का ले ले, 3 सांस में पानी पीना है और हर सांस पे 7 मरतबा या हफीज़ु या हफीज़ु या हफीज़ु आप पढ़ेंगे। हर सांस पे 7 मरतबा या हफीज़ु या हफीज़ु या हफीज़ु, और 3 सांस में आपने पानी पीना है। इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल से हिचकी रुक जाएगी। चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन जो है उसको प्रेस कर दें, ताकि हमारी हर वीडियो